हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल लक्ष्मी लाइफ। फ्रेंड्स, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ कि आप कैसे घर पे ही अपना फेशियल स्टेप बाय स्टेप कर सकते हैं और पार्लर जैसा ग्लो आप घर पर ही ला सकते हैं। फ्रेंड्स, आप कोई भी फेशियल किट यूज़ कर सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो। मैं यहाँ पर यूज़ करूँगी ओरिफ्लेम की लव नेचर फेशियल किट। फ्रेंड्स, अगर आपकी स्किन को ब्लीच सूट होता है तो आप फेशियल के पहले ब्लीच यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन के लिए ब्लीच सूट नहीं होता है तो प्लीज़ आप उसको यूज़ ना करें, आप डायरेक्ट फेशियल भी कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं कि मैं स्टेप बाय स्टेप फेशियल कैसे करती हूँ। फ्रेंड्स, फेशियल शुरू करने के पहले आप अपनी सारी ज्वेलरी रिमूव कर दें। उसके बाद आपका चेहरा अच्छे से फेस वॉश से साफ़ कर लें, या आप कोई भी क्लेंजर लेके अच्छे से साफ़ कर लें। उसके बाद आपको मैं बता देती हूँ कि आपको स्टेप बाय स्टेप क्या क्या लेना है, जिससे को आपको लेना है। ये क्लेंज़र है। सबसे पहला स्टेप मैं क्लेंज़र का यूज़ करूँगी अपने फेस के लिए। सेकंड स्टेप मेरा स्क्रब आएगा। थर्ड स्टेप होगा मेरा मसाज क्रीम, और फोर्थ स्टेप होगा हमारा फेस मास्क। क्लेंजर मेरा हो गया है। अब मैं इसको अच्छे तरीके से वॉश करके आऊँगी। इसको कम से कम आपको 5 मिनट तक करना है। इसको 5 मिनट तक अच्छी मसाज करने के बाद ये आपकी स्किन में अब्जॉर्ब हो जाएगा। उसके बाद आपको इसको अच्छे से पानी से वॉश करके फिर नेक्स्ट स्टेप ट्राई करना है। सेकंड हमारा स्क्रब होगा। स्क्रब से हम सेकंड स्टेप कंटिन्यू करेंगे।
करने के बाद आप अपना चेहरा अच्छे से पानी से वॉश कर लें, ताकि जब आप क्रीम की मसाज करें तो आपके क्रिस्टल जो रहते हैं स्क्रब में वो आपको क्रीम में मसाज में प्रॉब्लम ना दें। तो आप अपना चेहरा पानी से धो के फिर क्रीम की मसाज करें। तो मैं अपना चेहरा पानी से वॉश करके आती हूँ। मैंने स्क्रब जो किया था उसको पानी से वॉश कर लिया है। अब मैं थर्ड स्टेप फॉलो करूँगी, मसाज क्रीम। आप देख सकते हैं मेरी स्किन में जो मसाज क्रीम थी वो पूरी एब्जॉर्ब हो गई है। अब आप इसी के ऊपर थोड़ा सा वाटर लेकर जेंटली मसाज करेंगे। नेक्स्ट स्टेप मैं फेस मास्क यूज़ कर रही हूँ।
सूखने के बाद इसकी मसाज करके इसको वॉश करूँगी। फ्रेंड्स, ये मैंने अपना चेहरा वॉश कर लिया है। देखिए, अब मैं इसको टॉवल की हेल्प से पोंछ लेती हूँ, हल्के हाथों से। याद रखिएगा, फेशियल करने के बाद आपको 3 दिन तक या 24 घंटे तक आपको फेस वॉश नहीं करना है। ये देखिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। थैंक यू।